अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मंगी विला के साथ में हूँ सुमेर मंगी। तो दोस्तों ये मेरा पहला उर्दू विलाग है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। और आज तो दोस्तों काफ़ी दिनों से काफ़ी गर्मी थी, टाइट गर्मी थी। आज ये तूफ़ान आया, आप देख सकते हैं वीडियो में।